दुनिया भर में ऐसे कई खतरनाक रेलवे ट्रैक हैं जिन पर सफर के दौरान यात्रियों की सांसें अटकी रहती हैं। इन ट्रेन रूट्स पर सफर के दौरान लोग भगवान से अपनी जिंदगी की दुआ करते रहते हैं और इन खतरनाक रेलवे ट्रैक्स को देखकर आप दंग रह जाएंगे। नंबर 1 पर व्हाइट पास और यूकोन रूट, अलास्का। व्हाइट पास और यूकोन रूट कनाडा और यूएस क्लास 3 यानी 3 फीट का नैरो गेज रेल मार्ग है। वो यूकोन की राजधानी व्हाइट हॉर्स के साथ स्किगवे, अलास्का के बंदरगाह को जोड़ता है। सन 1898 में क्लोई डाइक गोल्ड रश के दौरान सोने के मैदानों तक पहुंचने के साधन के रूप में इस रेल मार्ग का निर्माण शुरू हुआ। सन 1900 में यूकोन के इंटीरियर के लिए प्राथमिक मार्ग बन गया था। जुलाई 2018 में कार्निवल कॉरपोरेशन और PLC द्वारा रेलवे को खरीदा गया था। वर्तमान में पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र है और लोग इस मार्ग की ट्रेन की सवारी करना काफी पसंद करते हैं। नंबर 2 पर पिलाटस रेलवे, स्विट्जरलैंड। पिलाटस रेलवे स्विट्जरलैंड में एक पहाड़ी रेलवे है। ये दुनिया में सबसे तेज रैक रेलवे है। उसमें अधिकतम 48% ढाल और 35% की औसत ढाल है। ये रेखा अल्पना चस्टर्ड से झील अल्पनास पर 2073 मीटर यानी 6801 फीट की ऊंचाई पर पिलाटस की एस्सेल शिखर के निकट एक टर्मिनल तक चलती है। पिलाटस रेलवे मार्ग में 30 मिनट की सवारी एक अल्पाइन चोटी की ओर जाती है जो अद्भुत विस्तारों के लिए प्रसिद्ध है और इस रेलवे ट्रैक की लंबाई 4.5 किलोमीटर तक है। नंबर 3 पर कुरांडा सीनिक रेलवे, ऑस्ट्रेलिया। ये ट्रैक दुनिया के सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैकों में शामिल है। कुरांडा रेलवे ऑस्ट्रेलिया क्वींसलैंड में केर्न्स के कुरांडा को जोड़ने वाला एक सुरम्य और भयानक ट्रेन मार्ग है। ट्रेन के पास एक झरना है, वो ट्रेन में सफर कर रहे टूरिस्ट को भिगो देता है और इस रेलवे ट्रैक का निर्माण 19वीं शताब्दी में हुआ था। कुरांडा रेलवे ऑस्ट्रेलिया और क्वींसलैंड के दरमियान लगभग 37 किलोमीटर लंबा है। कुरांडा की यात्रा में 2 घंटे का समय लगता है और इस ट्रेन मार्ग में रेलवे 15 सुरंगों और 37 ब्रिजेस के बीच खड़ी चट्टानों से गुजरती है। उसके कारण ट्रेन की गति धीमी होती रहती है। ये ट्रैक खतरों के साथ रोमांच और मनमोहक प्राकृतिक सुंदरता से भरा हुआ है। नंबर 4 पर आर्गो गेडेड ट्रेन रेल रोड, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की आर्गो गेडेड ट्रेन रेल रोड बेहद खतरनाक रेलवे ट्रैक है। यहाँ ट्रेन में बैठे लोग अपनी यात्रा के दौरान रोमांचित नहीं होते हैं बल्कि खौफ के साए में अपना सफर करते हैं। इसी रूट पर साल 2002 में एक हादसा भी हुआ था। ये रेलवे ट्रैक इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में बना है। इस ट्रैक पर ट्रेन पटरियों और नदियों से होकर गुजरती है। नंबर 5 पर जॉर्ज टाउन लूप रेल रोड, कोलोराडो। जॉर्ज टाउन लूप रेल रोड रेलवे ट्रैक दुनिया में सबसे साहसी और खतरनाक पटरियों में से एक है, जिसे रॉकी माउंटेन के माध्यम से 19वीं शताब्दी के अंत में बनाया गया था। इस रेलवे ट्रैक का सबसे खतरनाक हिस्सा पहाड़ियों के ऊपर बना एक सस्पेंशन ब्रिज है जो जमीन से 100 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। इस मार्ग पर भयानक अनुभव तब होता है जब आगे से आने वाली भारी हवाएं ट्रेन को रोकती है और संतुलन बनाए रखना मुश्किल बनाती है। तो दोस्तों, ये थे दुनिया के 5 सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक जहां लोग जान हथेली पर रखकर अपनी यात्रा करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो कीजिए लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर। मिलते हैं अगले वीडियो में।